A very good morning to all of you. Welcome you all in class 12 economics. So as you know very well that from the previous few classes we are continuously studying the chapter that is measurement of the national income. We have done the numbers of the numerical questions related to this chapter, as well as we have discussed the different methods of the calculating the national income, that is value added method, income method and the expenditure method, and we have done the different types of numerical question related to it. So in today's class also we are going to discuss the one question which is based on the calculating the national income, and after that we will start the some theoretical part of this chapter, measurement of national income, and after that we will start the next chapter, chapter 5, that is money. Okay, so in today's class first of all we will do one numerical question related to it, and after that we will discuss about the theoretical part of this chapter, that what are the different limitations of the GDP, national income at current price, national income at constant price. So these topics we will discuss in the after that numerical we will discuss all these topics. Okay, so before starting the concept or the numerical question related to this, we should know that when the question, in the question is given that the you have to calculate the sum of the factors income. So factors income, by which method we can calculate the factors income? By the income method. Okay, in the income method we will take in the values of the factors income which is generated by the providing the or rendering the different services, factor services like land, labors and the capital and entrepreneurship, and in return these factors of production will get the different services, different payment or different factors income like wages, rent, as well as the profit and interest. So in this question that we are going to discuss is you have to prove that the NBFC is equal to sum of the factors income. So in the sum of the factors income we will calculate the NDP at first. Okay, so let's get started. Okay, so let's do a question. First of all, from the following data relating to a firm, estimate the NPA at 10. क्या एस्टिमेट करना है एनबीए एट एनपी, एंड सेकेंड वन इज बी, दैट इज यू हैव टू शो योर एनबीए एट एफसी इज इक्वल टू सम ऑफ फैक्टर इनकम. ओके, सो द क्वेश्चन इज पर्टिकुलर्स एंड रुपीज इन थाउजेंड. First one is domestic sales. ₹1080. Purchase of raw material. ₹360. Exports. ₹120. Depreciation 45, import 60, increase in stock 120, GST 30, dividend 90, undistributed profit 60, interest 270, salaries and wages, salaries
and wages 360 and rent 45. Okay, so these values are given in your question. ये सारी वैल्यूज आपको क्वेश्चन में दे रखी है. अब आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है. सबसे पहले हम लोग एनबीए एट एफसी कैलकुलेट करेंगे और फिर प्रूव करेंगे दैट कि एनबीए एट एफसी किसके इक्वल होता है. सम ऑफ द फैक्टर्स इनकम के इक्वल होता है. ठीक है, सो लेट्स गो थ्रू दी ए दैट इज एन बी ए एट एन. अब देखिए आपको क्वेश्चन में क्या क्या है और आप क्या क्या कैलकुलेट करना है. तो सेल्स दे रखा है, तो दैट मीन्स अगर सेल दे रखा है तो हमें यहाँ पे जी बी ओ एट एम पी निकालना पड़ेगा. सो जी बी ओ एट एम पी इज इक्वल टू सेल्स प्लस चेंज इन स्टॉक. सेल्स प्लस चेंज इन स्टॉक. सो यहाँ पे देखिए डोमेस्टिक सेल्स दिया है और डोमेस्टिक सेल्स जब दिया रहता है तो उसमें हम एक्सपोर्ट प्लस करते हैं. याद होगा आप लोगों को 1080 प्लस 120 प्लस इंक्रीज इन स्टॉक क्वेश्चन में दिया है, दैट इज 120. 1080 प्लस 1200 प्लस 120 1320. ठीक है, आपका जी बी ओ एट एम पी आ गया. जी बी ओ एट एम पी इज इक्वल टू 1320,000. अब हमें क्या निकालनी है, यहाँ पे हम लोग जी बी ए एट एम पी निकालेंगे. वो क्या होता है, जी बी ओ एट एम पी माइनस इंटरमीडिएट कंजप्शन. सो जी बी एट एम पी है 1320. इंटरमीडिएट कंजप्शन में देखिए क्या दे रखा है, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल और इम्पोर्ट. इम्पोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल क्या होता है, इम्पोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया था. ठीक है, तो परचेज ऑफ रॉ मटेरियल प्लस इम्पोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल आपका क्या हो गया, आई सी हो गया. सो 360 प्लस 60 हो गया आपका 1320 माइनस 120. सो जी बी एट एम पी इज इक्वल टू 0 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 9 रुपीज 900,000. ठीक है, ये आ गया आपका. नेक्स्ट हमें यहाँ पे क्या निकालना है, एन बी ए. सो जी बी ए एट एम पी माइनस डेप्रिसिएशन कितना आ जाएगा. जी बी एट एम पी है आपका 900. डेप्रिसिएशन कितना दे रखा है, डोमेस्टिक सेल परचेज और एक्सपोर्ट, डेप्रिसिएशन इज 45. सो एन बी ए एट एम पी आ गया आपका रुपीज 855,000. सो फर्स्ट वाला आपका आंसर आ गया, दैट इज 855,000. नेक्स्ट हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है कि एनबीए एट एफसी किसके इक्वल होता है. सम ऑफ फैक्टर इनकम बी. तो पहले हम एनबीए एट एफसी निकाल लेते हैं. एनबीए एट एफसी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमने एनबीए एट एफसी निकाला है माइनस एन आई टी. एन बी एट एम पी है आपका 855. एन आई टी क्या है, यहाँ पे आपको सब्सिडीज दिया नहीं दिया, तो जीएसटी माइनस 30.
825 आ गया। अब हमें क्या निकालना है, फैक्टर इनकम, सम ऑफ फैक्टर इनकम, सम ऑफ फैक्टर इनकम वो क्या होता है, किसके इक्वल होता है, NDPIFC। ठीक है, सम ऑफ फैक्टर इनकम किसके इक्वल हो गया, NDPIFC के। ठीक है, सो NDPIFC इज इक्वल टू COE प्लस OS प्लस MI। COE कॉम्पेंसेशन ऑफ एम्प्लॉइज क्या दिया है, डोमेस्टिक परचेज एक्सपोर्ट एप्रिसिएशन डिविडेंड सैलरीज एंड वेजेस 360। ऑपरेटिंग सरप्लस देखिए क्या क्या है, दैट इज डिविडेंड 90, देन अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट 60, इंटरेस्ट 270 प्लस रेंट 45, देन मिक्स इनकम, क्वेश्चन में दिया है मिक्स इनकम नहीं दिया है तो हम लोग इसको एज अ जीरो ले लेते हैं, जो वैल्यू नहीं दिया है उसको हम लोग जीरो ले लेते हैं, मिक्स इनकम नहीं दिया। ठीक है, अब इसको सम करिए, 360 प्लस 150 प्लस 270 प्लस 45 5,825,000. So from this we can prove that in question in part B you have to prove here that NDPIFC is equal to sum of factor income. So we can say that NDPIFC is equal to sum of factor income. ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, सो मोस्ट इंपॉर्टेंट इज यू हैव टू आइडेंटिफाई सो विच वन इज गॉन टू दी विच साइट्स, ओके, इन विच मेथड, ओके, तो ये आप आइडेंटिफाई कर लोगे तो यू कैन इजली कैलकुलेट इट। ओके, सो द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इज दैट इज आइटम्स दैट आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम GNPA। ओके, कौन से ऐसे आइटम्स हैं जो एक्सक्लूडेड होते हैं, सो आइटम्स दैट आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम GNPA। ओके, सो व्हेन वी आर गोइंग थ्रू द कैलकुलेटिंग द नेशनल इनकम, कि जब भी हम लोग नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं तो कौन कौन से ऐसे आइटम्स हैं जिनको हम लोग इंक्लूजन उनका नहीं करते, उनको एक्सक्लूड कर देते हैं वाइल कैलकुलेटिंग द नेशनल इनकम, जिसमें हम लोगों ने बहुत सारे एक्सपेंडिचर इनकम और वैल्यू एडेड मेथड से पढ़ा है, ये जैसे डबल काउंटिंग हो गया और नॉन मार्केट ट्रांजेक्शन्स है, फॉर एग्जाम्पल कि अभी किचन गार्डनिंग कोई कर रहा है, मतलब किचन में मतलब अपनी गार्डनिंग या वेजिटेबल्स वहीं पर प्रोड्यूस कर रहा है फॉर ओन कंजप्शन, तो वो क्या है मार्केट में नहीं जा रहा है, तो उसकी फाइनल वैल्यू हमें नहीं पता चली कि इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो उसको हम लोग क्या करते हैं नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करते। जैसे क्या हो गया, ट्रांसफ़र पेमेंट्स हो गए, वन साइडेड पेमेंट्स हो गए, गिफ्ट्स हो गए, ग्रांट हो गए, तो ये सारे भी क्या होते हैं आइटम्स इंक्लूड नहीं होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है दैट इज हेयर इन दिस सेक्शन वी शैल इनमरेट दोज ट्रांजेक्शन which are excluded in the estimation of the GNP. So first one is purely financial transaction. ठीक है, जो भी purely financial transaction, ठीक है, जो भी financial transactions हैं purely है जो उनको क्या करते हैं include नहीं करते हैं। जैसे इसमें क्या हो गया, देर आर थ्री जनरल टाइप्स ऑफ द प्योरली फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, ठीक है, थ्री ऐसे टाइप्स हैं जिसमें सबसे पहले है आपका बाइंग एंड सेलिंग ऑफ द सिक्योरिटीज, बाइंग
and selling of securities. ठीक है, जो भी सिक्योरिटीज है, फॉर एग्जाम्पल्स बॉन्ड्स हो गए, शेयर्स हो गए, इनका क्या है, इनका कोई भी बाय करना और सेल करना, वेदर दे आर न्यू और दी ओल्ड, दे आर नॉट इंक्लूडेड इन दी नेशनल इनकम, बट इन पे जो कमीशंस मिलता है, ठीक है, जैसे ब्रोकर्स को क्या है, कमीशंस मिलता है इनको परचेज और सोल्ड करने का, तो वो जो इनकम होती है, वो जो कमीशन होता है, वो नेशनल इनकम में इंक्लूड होता है, बट इनकी जो वैल्यू है कि कोई भी न्यू शेयर्स को परचेज और सोल्ड कर रहे हैं, तो वो वैल्यू इंक्लूड नहीं होती है. ठीक है, फिर नेक्स्ट है इसमें, दैट इज गवर्नमेंट ट्रांसफर पेमेंट, जिसको अभी उन्होंने डिस्कस किया था कि क्या क्या होते हैं, वही ट्रांसफर पेमेंट, कि वन साइडेड पेमेंट, जिसको और क्या बोलते हैं हम लोग, यूनिलैटरल ट्रांसफर, यूनिलैटरल ट्रांसफर और दी वन साइडेड पेमेंट जिसको बोलते हैं, जैसे कि जिसमें कोई भी करस्पॉन्डिंग फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज नहीं हो रहा है, मतलब स्कॉलरशिप टू दी स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिल रही है, और क्या हो सकता है कि जैसे फ्लड आ गया है, तो इसमें क्या है, कोई भी एक वेलफेयर कर रहा है, कहीं से हमें फंड मिल रहा है, ओल्ड एज पेंशन हो गया, सो ये सारे आइटम्स क्या होते हैं, कभी भी इंक्लूड नहीं होते, बिकॉज इसमें कोई गुड्स एंड सर्विसेज फ्लो नहीं हो रही कि हम किसी को प्रोवाइड कर रहे हैं, देन दे विल गिव अस दी फैक्टर्स इनकम, कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा. ठीक है, उस केस में हम लोग क्या करते हैं कि इंक्लूड नहीं करते हैं. नेक्स्ट है आपका, दैट इज प्राइवेट ट्रांसफर पेमेंट, जो भी ट्रांसफर पेमेंट है, वेदर दे आर गवर्नमेंट और द प्राइवेट, दे विल नॉट इंक्लूडेड, वो इंक्लूड नहीं होते हैं. ठीक है, इसको याद रखिएगा. नेक्स्ट है आपका, दैट इज बाइंग, यस, बाइंग एंड सेलिंग ऑफ सिक्योरिटीज, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. वाइल, देखिए इसमें कह रहा है, वाइल समवन बाय अ शेयर, देयर इज अ ओनली ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप राइट, कि कोई अगर शेयर को बाय कर रहा है, तो वो क्या हो रहा है कि एक ओनरशिप राइट को वो ट्रांसफर कर रहा है. इट इज अ क्लेम ऑफ टू ओनरशिप ऑफ असेट्स. इन द केस ऑफ बॉन्ड्स, इट इज अ एक्नॉलेजिंग अ डेट ट्रांजेक्शन, देयर इज नो प्रोडक्शन एक्टिविटी बट ओनली एक्सचेंज ऑफ फंड्स और द फाइनेंशियल क्लेम. यहाँ पे कोई बस कोई भी प्रोडक्शन एक्टिविटी नहीं हो रही, बस फंड्स का एक्सचेंज हो रहा है. सो ट्रेडिंग इन द फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स डज नॉट इम्प्लाई प्रोडक्शन ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, कि अगर इनकी इनके साथ ट्रेड कर रहे हैं, तो उसमें कोई भी प्रोडक्शन जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का वो नहीं हो रहा है. सो दीज आर नॉट इंक्लूडेड इन GNP. ठीक है, ये सारे GNP में इंक्लूड नहीं होते. नेक्स्ट है गवर्नमेंट ट्रांसफर पेमेंट. सो ट्रांसफर पेमेंट आर पेमेंट फॉर विच नो गुड्स और सर्विसेज आर प्रोवाइडेड इन एक्सचेंज, कि कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड नहीं हो रहे हैं. ओल्ड एज पेंशन, डोनेशन, अवार्ड, सब्सिडीज आर एग्जाम्पल ऑफ द गवर्नमेंट ट्रांसफर पेमेंट, विच आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. सो देयर इज नो प्रोडक्शन ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज इन रिस्पॉन्स टू द ट्रांसफर पेमेंट, कोई भी प्रोडक्शन गुड्स एंड सर्विसेज का नहीं होता है. सो ट्रांसफर पेमेंट आर ऑल्सो नॉट इंक्लूडेड वाइल कैलकुलेटिंग द GDP. नेक्स्ट वन इज private transfer payment. So items such as pocket money given by the parents to their children, ठीक है, pocket money parent दे रहे हैं अपने children को. ठीक है, elders gifting money to the young ones, कि elders क्या, elders कोई भी brother हो गया, sister हो गया, या कोई भी elder है घर का, वो एक gift दे रहा है किसी भी अपने younger brother sister जिसको भी दे रहा है, तो ये क्या है, private transfer payment हो रहा है, तो ये भी क्या होते, include नहीं होते हैं. सो दिस इज ऑल्सो नॉट इंक्लूडेड इन GDP एज देर इज नो करस्पॉन्डिंग फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, कोई भी फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज क्या हो रही है, करस्पॉन्ड नहीं हो रही है. सेकेंड क्या है, ट्रांसफर ऑफ यूज गुड्स. सेकेंड इज ट्रांसफर ऑफ यूज गुड्स. So GNP refers to the value of final goods and services produced in a given year. ठीक है, कोई भी given year में जो भी goods produced हुए हैं, hence goods produced in the previous time period cannot be included in the GNP. ठीक है, जो goods produced हो रहे हैं previous किसी भी time period में, वो cannot be included. So for instance, when a person buy a used car, ठीक है, कोई भी person क्या कर रहा है, car को buy कर रहा है, but it is already used. So it can't be recognized in GNP measurement
एज द कार वॉज प्रोड्यूस इन द अर्लियर ईयर. जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था कि यूज गुड्स होने का मतलब है कि सेकेंड हैंड गुड्स, कि कोई भी कार परचेज कर रहा है 10 लाख का, अब वो क्या कर रहा है उसको सोल्ड कर दे रहा है, सेकेंड हैंड गुड्स हो जा रहा है. अब किसी ने 10 लाख की परचेज किया तो वो क्या होगा, वो इंक्लूड होगा नेशनल इनकम में, क्योंकि वो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज हो रहा है, वो फर्स्ट टाइम हो रहा है, फर्स्ट हैंड गुड्स है. बट वही वो अपनी कार को क्या कर दे रहा है, रीसेल कर दे रहा है, रीसेल कर दे रहा है, तो उस पर क्या हो जा रहा है कि वैल्यू जो है वो डबल टाइम यूज हो जाएगी, डबल टाइम कैलकुलेट और काउंट हो जाएगी. सो वो वैल्यू क्या करते हैं, कभी भी नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं करते बिकॉज ऑफ दी डबल काउंटिंग, फॉर अवॉइडेंस ऑफ दी डबल काउंटिंग, कि हमें डबल काउंटिंग को अवॉइड करना है. ठीक है, नेक्स्ट है नॉन मार्केट ट्रांजेक्शन्स. नॉन मार्केट ट्रांजेक्शन्स, ठीक है. सो नॉन मार्केट ट्रांजेक्शन, सम गुड्स एंड सर्विसेज आर एक्वायर्ड नॉट थ्रू रेगुलर मार्केट ट्रांजेक्शन. ठीक है, कुछ गुड्स एंड सर्विसेज ऐसे होते हैं एक्वायर किए जाते हैं जो डायरेक्टली मार्केट में ट्रांजेक्शन होके नहीं होते हैं. दीज आर प्रोड्यूस्ड एंड कंज्यूम विदाउट यूजिंग ऑर्गेनाइज मार्केट स्ट्रक्चर. वो क्या होते हैं, प्रोड्यूस भी होते हैं और कंज्यूम भी होते हैं विदाउट कोई भी ऑर्गेनाइज मार्केट को के बिना भी कुछ भी गुड्स क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं और उनको कंज्यूम भी किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल वेजिटेबल्स ग्रोन इन द किचन गार्डन. ठीक है, वेजिटेबल्स ग्रोन कहाँ पे प्रोड्यूस की जा रही है, किचन गार्डन में. इलेक्ट्रिक फॉल्ट रिपेयर्ड बाय द हाउस होल्ड, कुछ भी इलेक्ट्रिसिटी में प्रॉब्लम आ गई है, फैन में प्रॉब्लम, कूलर में प्रॉब्लम, तो क्या है हाउस होल्ड सेक्टर क्या है, हमारे घर में आप देखते होगा कि पापा लोग क्या कर लेते हैं, भाई लोग क्या कर लेते हैं, उसको ठीक कर लेते हैं. ठीक है, फिर क्या हो गया, जैसे डोमेस्टिक सर्विसेज लाइक सर्विसेज ऑफ अ हाउस वाइफ. अब हमारी हम लोग की मम्मी है, वो क्या कर रही है, खाना बना रही है, तो क्या है एज अ हाउस वाइफ है, जिनको अब एक टर्म हम लोग बोलते हैं होम मेकर. ठीक है, होम मेकर बोलते हैं. तो ये लोग क्या है कि ये कहीं भी ऐसा फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज नहीं कर रहे. सो दीज ऑल आर दी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ये कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होती है. सो आर नॉट इंक्लूडेड इन द नेशनल इनकम, ये सारे नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होते हैं, सिंस इट इज़ डिफिकल्ट टू मेजर देयर मार्केट वैल्यू. अब मम्मी हम लोग के लिए खाना बना रही हैं, सुबह से हम लोग के लिए अगर काम करती हैं, आपकी मम्मी आप लोग देख रहे होंगे, तो उनकी एक वैल्यू हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं कि वो सुबह उठ रही हैं से रात तक वो कितना काम करी, उसका कोई वैल्यू है कि नहीं आज उन्होंने 500 रुपीज़ का काम किया, नहीं उन्होंने आज 1000 रुपीज़ का काम किया, उन्होंने हम लोग के ड्रेस को वॉश किए, हम लोग के लिए खाना बनाया और एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ कर रही हैं वो घर में. वो सब क्या है, उनको हम एक फाइनल वैल्यू में मेजर नहीं कर सकते कि इन्होंने इतना किया. तो ये सारी क्या है, कोई मार्केट वैल्यू इनकी आइडेंटिफाई नहीं हो सकती है. और जब किसी गुड्स की कोई मार्केट वैल्यू आइडेंटिफाई नहीं हो पाती है तो वो क्या होता है, कभी भी गुड्स नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होते हैं. ठीक है, फिर है आपका नेक्स्ट वन इज इलीगल एक्टिविटीज. फोर्थ वन इज इलीगल एक्टिविटीज. ठीक है, सो इलीगल एक्टिविटीज होने का मतलब है कि आपको पता है इलीगल एक्टिविटीज क्या हो रही है, फॉर एग्जाम्पल स्मगलिंग. ठीक है, स्मगलिंग हो रही है, थेफ्ट हो रहा है, कोई भी चोरी हो रही है. सो दीज ऑल आर दी इलीगल एक्टिविटीज, कि ऑलरेडी गुड्स क्या है, प्रोड्यूस्ड हैं. ठीक है, ऑलरेडी गुड्स हैं बट उनका प्रोडक्शन हो तो रहा है, बट एक लीगल एक्टिविटी नहीं, वो इलीगल एक्टिविटी हो रही है. सो कह रहा है जीएनपी डज नॉट इंक्लूड ट्रेड इन इलीगल गुड्स एंड सर्विसेज एज दीज इलीगल एक्टिविटीज क्रिएट एन अंडरग्राउंड इकोनॉमी. कह रहा है कि जीएनपी डज नॉट इंक्लूड ट्रेड इन इलीगल गुड्स एंड सर्विसेज, कि कभी भी जीएनपी उन इलीगल जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का जो भी ट्रेड हो रहा है, जिनका भी हम लोग एक्सचेंज कर रहे हैं, उनको कभी भी वो नहीं इंक्लूड करता, बिकॉज दीज ऑल आर चिकन एज दी इलीगल एक्टिविटीज. इनको हम लोग कैसे ले रहे हैं, इलीगल एक्टिविटीज. सो क्रिएट एन अंडरग्राउंड इकोनॉमी, मतलब हम लोग बात करते हैं ना कि अंडर द टेबल, कि लोग पैसा क्या है अंडर द टेबल लेते हैं, अंडरग्राउंड इकोनॉमी मतलब कितना ये हो रहा है इकोनॉमी से ये बियॉन्ड बात करते हैं. मतलब इकोनॉमी में नहीं पता होता ये सारी एक्टिविटीज हो जाती है. आप लोग मूवीज में देखते होंगे बहुत बड़े ऐसे, प्रेम चोपड़ा क्या है, वो क्या कर रहा है इलीगल एक्टिविटीज, स्मगलिंग्स कर रहा है,
बड़े बड़े और भी अलग अलग हैं, वो सब क्या कर रहे हैं, इलीगल एक्टिविटीज उसमें कर रहे हैं, स्मगलिंग्स कर रहे हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे कोई ऐसे कोई भी मूवीज है, आप लोग धूम देख रहे होंगे, उसमें जो थेफ्ट हो रहा है, तो ये सारी कोई लीगल एक्टिविटीज नहीं कि कहीं का ऑलरेडी जो आपका गुड्स बना हुआ है उसको आप लोग कोई भी चोरी कर ले रहा है या कोई भी चोरी कर रहा है, तो ये सारे क्या हो जा रहे हैं, दीज ऑल आर द इलीगल एक्टिविटीज, जो ऑलरेडी गुड्स प्रोड्यूस्ड हैं बट दे आर दे आर प्रोड्यूस फॉर द लीगल एक्टिविटीज, बट दे आर नॉट ट्रीटिंग लाइक दैट, उनको उसकी तरह ट्रीट नहीं किया जा रहा है, तो इसको क्या बोला जाता है, इलीगल एक्टिविटीज। सो जीएनपी डज नॉट इंक्लूड ट्रेड ऑन द इलीगल गुड्स एंड सर्विसेज एज दीज इलीगल एक्टिविटीज क्रिएट अंडरग्राउंड इकोनॉमी, मतलब एक अंडरग्राउंड इकोनॉमी, इकोनॉमी के नीचे से बात हो रही है, मतलब पता भी नहीं चल रहा है जिससे अंडरग्राउंड बात हो रही है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज दीज एक्टिविटीज आर डन अंडरग्राउंड इकोनॉमी। ठीक है, सो दीज एक्टिविटीज आर डन अंडर ग्राउंड इकोनॉमी। सो वेन वेयर इन प्रोडक्शन इज अनरिपोर्टेड और अनअकाउंटेड इधर बिकॉज ऑफ इट इज अनलॉफुल और दोज इन्वॉल्व वॉन्ट टू इवेड द गवर्नमेंट टैक्स नेट। ठीक है, जो भी इसमें प्रोडक्शन हो रहा है, बिकॉज अगर इसमें इलीगल एक्टिविटीज में जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो क्या है, उनका कोई भी एक फाइनल रिपोर्ट नहीं प्रिपेयर है कि हाँ किसी कौन मतलब इस एरिया में इतने गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, इनका ऐसे ट्रांजेक्शन्स हो रहा है, कुछ ऐसा नहीं, दे आर अनरिपोर्टेड। क्यों है, इसके भी पीछे रीजन है, क्योंकि वो लोग क्या है, एक इलीगल काम कर रहे हैं। सेकेंड, आप लोग सुने होंगे ब्लैक मनी, ब्लैक मनी मतलब कि लोग क्या कर रहे हैं, एक अपनी जो भी एक उनकी सैलरी है या उनकी जो भी इनकम है उसको वो हाइड करते हैं, किससे, गवर्नमेंट से। क्यों, क्योंकि अगर वो अपनी इनकम को, अगर वो अपनी टोटल इनकम दिखाएंगे कि इतनी हमारी इनकम है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उस पर टैक्स इम्पोज कर देगी, उनको टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ेगा। उस केस में क्या किया जाता है कि प्रोडक्शन, जो इलीगल एक्टिविटीज़ हैं, वो तो जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, दे ऑल आर अनरिपोर्टेड एंड द पीपल हाइड देयर इनकम ड्यू टू पेइंग द टैक्सेस टू द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को टैक्स पे करने के लिए। तो इसी में देखिए कह रहा है कि अनरिपोर्टेड और अनअकाउंटेड, वो अकाउंट में कहीं नहीं है इधर, बिकॉज इट इज अनलॉफुल, बिकॉज ये लॉ में अंदर नहीं आता है कि स्मगलिंग इज वेरी गुड सो यू ऑल हैव टू डू दीज काइंड ऑफ स्मगलिंग, ये कहीं भी नहीं आता है। दीज ऑल आर दी अनलॉफुल, ऑल दोज इन्वॉल्व, जो इसमें इन्वॉल्व हैं, दे वॉन्ट टू इवेड द गवर्नमेंट, वो क्या है कि गवर्नमेंट से वो बचना चाहते हैं कि उनको टैक्स को पे ना करना पड़े, इसलिए वो लोग क्या करते हैं, इसको शो नहीं करते हैं। सो ब्लैक मनी इज द मेन ड्राइविंग फोर्स ऑफ द अंडरग्राउंड इकोनॉमी, जैसे अभी मैंने बोला था, दैट इज ब्लैक मनी। देखिए आपको याद होगा ये जो आई थिंक सुना होगा आप लोगों ने, डीमोनेटाइजेशन हुआ था, याद होना चाहिए 8 नवंबर को जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था, जो आप लोग सुने होंगे कि वो 500 की नोट्स बंद हो गई हैं, 1000 की नोट्स बंद हो गई हैं, तो ये सारा क्यों हुआ था, टू कन्वर्ट दीज ब्लैक मनी इंटू दी वाइट मनी। वाइट मनी मीन्स कि जो लीगल मनी है, जिनको हम लोग एज अ लीगल टेंडर यूज करते हैं। अभी हम लोग ये सारे टॉपिक मनी से रिलेटेड नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे कि मनी क्या है, वाइट मनी, ब्लैक मनी, और कौन से लीगल टेंडर मनी, इलीगल मनी या लीगल टेंडर मनी क्या होते हैं। तो ये बेसिकली ब्लैक मनी किससे जनरेट होता है, ओनली बिकॉज ऑफ दी इलीगल एक्टिविटीज के थ्रू ही ब्लैक मनी जनरेट होता है, जिसको क्या है कि वाइट मनी में कन्वर्ट किया गया, किस में क्यों किया जाता है, बिकॉज ऑफ द डीमोनेटाइजेशन। सो टेक्निकली एज पर द लॉ ऑफ द लैंड दीज एक्टिविटीज आर क्लासिफाइड अंडर इकोनॉमिक ऑफेंसेज, इकोनॉमिक ऑफेंस के अगेंस्ट आता है, इकोनॉमिक ऑफेंस है ये, सो दीज आर एक्सक्लूसिव फ्रॉम द जीएनपी, ये क्या होते हैं, जीएनपी से एक्सक्लूड हो जाते हैं। ठीक है, लास्ट वन इज दैट इज वैल्यू ऑफ लेजर, वैल्यू ऑफ लेजर। सो लेजर इज रिगार्डेड एज एन इकोनॉमिक गुड बिकॉज इट इंक्रीजेज द एफिशिएंसी ऑफ अ वर्कर बट टेंडेंसी टू एंजॉय मोर लेजर में रिड्यूस प्रोडक्टिविटी। लेजर को हम लोग इकोनॉमिक गुड, लेजर मतलब सिंपली एक कोई भी रेस्ट करना,
तो एक लेजर क्या है कि एक इकोनॉमिक गुड है. कैसे? बिकॉज अगर आप ये सोचो, आप कंटिन्यूसली 10 आवर्स से काम कर रहे हो, ठीक है, बट अगर आपको काम, आपको क्या हो गया, 6 आवर्स का काम है और आप 4 आवर्स काम कर रहे हो, तो आपकी इससे क्या होगी, एफिशिएंसी इंक्रीज होगी कि आपने 6 आवर्स काम किया, 4 आवर्स आपको रेस्ट करने को मिल रहा है. वही अगर आप 10 आवर्स काम कर रहे हो और अगर उसके कंपेयर हम लोग करते हैं 6 आवर्स, तो आपकी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, आप गुड्स को ज़्यादा अच्छे से प्रोड्यूस करोगे, आप अपनी एफिशिएंसी ज़्यादा करोगे. बट वही चीज़ अगर आपका यही लेजर टाइम आपको क्या कर दिया गया, 4 आवर्स से 10 आवर्स में कन्वर्ट कर दिया गया, तो इससे क्या होगा, आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो कम होती जाएगी. बिकॉज आपको देखे होगे कि जितना आप सोते हो उतनी और नींद आती है. कभी एक हफ्ते, 1 वीक आप लोग 8 आवर्स सो के देखो, फिर ज़्यादा उसके बाद सोगे तो खुद ही नहीं मन करता. बट अगर 12 आवर्स होते हो तो लगता है अरे और नींद आ रही, और नींद आ रही. क्यों? बिकॉज ये आपकी प्रोडक्टिविटी है इनएफिशिएंसी को जनरेट कर रहा है. इसलिए कहा जाता है कि जो लेजर है वो तो एक इकोनॉमिक गुड है, क्योंकि किसी की एफिशिएंसी को इंक्रीज कर रहा है. बट अगर हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादा इन चीज़ों में इंगेज हो जाते हैं, तो ये क्या करता है कि बेसिकली ये हमारी एफिशिएंसी को, प्रोडक्टिविटी को डिक्रीज कर देता है. हाउएवर इट वुड बी वेरी डिफिकल्ट टू मेजर द इनटेंजिबल आइटम लाइक लेजर. ठीक है, अब इन जो भी है, जैसे लेजर को हम मेजर नहीं कर सकते कि 10 आवर्स का रेस्ट किया तो अब हम कितना प्रोड्यूस करेंगे. सो दीज आर ऑल्सो नॉट इंक्लूडेड इन नेशनल इनकम. सो देर आर सम पॉइंट्स रिलेटेड टू आइटम्स दैट आर नॉट इंक्लूडेड इन द नेशनल इनकम.